अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप और आपके परिंदे बिल्कुल खैरो आफियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, आज की मेरी इस छोटी सी वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि मैं आप लोगों को बता सकूं कि अगर आपका कोई जावा बर्ड बीमार हो जाए तो उसका इलाज किस तरह से करना है। तो आज की मेरी ये वीडियो ख़ास तौर पे जावा परिंदे की बीमारी उसके इलाज के हवाले से है। तो लेकिन इससे पहले जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। देखिए दोस्तों, सबसे पहली बात तो यह है कि अगर आपका जावा या कोई भी परिंदा बीमार हो जाए तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपका परिंदा बीमार हो गया है। क्योंकि बहुत सारे बर्ड्स आपने रखे हुए होते हैं और इसमें एक परिंदे को तलाश करना कि वो बीमार है तो वो समझना ख़ासतौर पे जो न्यू फैंसर है उनके लिए बहुत मुश्किल होता है। तो आप जब आप परिंदों को दाना पानी डालते हैं और रोज़ाना उन पर निगाह रखते हैं तो आपको इस चीज़ का लाजमी ख्याल करना चाहिए कि आपका परिंदा अगर बीमार है तो वो कैसे पता चलेगा वो बीमार है। देखिए दोस्तों, आपके सामने आपको एक वाइट अल्बाइनो का पीस नज़र आ रहा है और साथ में एक ग्रे जावा का। ठीक है, अब आपको कैसे पता चलेगा कि आपका कौन सा पीस बीमार है और इसको क्या मसला है। ये देखिए आपके सामने जो अल्बाइनो का वाइट अल्बाइनो का पीस बैठा हुआ है ना, ये देखिए अपने आप को कैसे फुला के बैठा हुआ है। ठीक है, और काफ़ी सुस्त भी नज़र आ रहा है, लेकिन इसके मुकाबले जो ग्रे जावा का पीस है ना, वो देखिए कैसे फ्लाइंग भी कर रहा है और बिल्कुल ठीक भी है। अब आप ग्रे जावा और अल्बाइनो में फ़र्क चेक करें कि जो अल्बाइनो वाइट है ना, उसका जो चेस्ट है ना वो कैसे उसने फुलाई हुई है, वो आगे से उभरा हुआ है। देखें आपको नज़र भी आ रहा है बिल्कुल ठीक है इस वीडियो में। ठीक है, वो फुला के बैठा हुआ अपनी चेस्ट को और आगे को उभरी हुई है इसकी चेस्ट। ठीक है, और बिल्कुल एक जगह पे अपने आप को फुला के बैठा हुआ है। लेकिन जो ग्रे जावा का पीस है ना, वो इधर उधर हरकत भी कर रहा है और फ्लाइंग भी कर रहा है। तो ये एक ही जगह पे बैठा हुआ है और उसने अपने आप को फुलाया हुआ है। तो दोस्तों, ये बात क्लियर होगी कि आपको पता चल गया है कि आपका ये परिंदा बीमार है। ठीक है, आपके परिंदे की ये अलामत है, पहली अलामत कि वो अपने परों को फुलाएगा और अपनी सीने को फुला के बैठ जाएगा और बिल्कुल सुस्त हो जाएगा। तो इससे आपको पता चल जाएगा आपका परिंदा बीमार है। तो आपने सबसे पहला काम क्या करना है, आपने कोई छोटा सा केज लेना है। ठीक है, जिसमें आपने उस परिंदे को रेस्क्यू करके रखना है। परिंदे को अलग से छोटे केज में रेस्क्यू करने का फ़ायदा आपको क्या होगा, ये मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ। देखिए दोस्तों, अभी जब आपका परिंदा बड़े केज में होगा ना, तो बीमारी की वजह से जब ज़्यादा फ्लाइंग करेगा तो वो थकावट फील करेगा। ठीक है, तो आपने इस वजह से उस परिंदे को वहाँ से निकाल के तो छोटे केज में शिफ्ट करना है ताकि वो ज़्यादा फ्लाइंग भी ना कर सके और आप उस पर प्रॉपर निगाह रख सको कि आपके परिंदे की अब कंडीशन किस तरह से है। तो अभी देखें दोस्तों, मैंने जो बीमार पीस था ना उसको पकड़ लिया है और अभी जैसे मैंने इसको पकड़ा है तो मैंने इसकी हड्डी को चेक किया तो इसकी हड्डी जो ना काफ़ी बारीक सी और आगे से ना वो बिल्कुल सीप की तरह हुई है। ठीक है, और इसका पोट जो ना वो बिल्कुल खाली है। दिखने में तो ये नज़र आता है कि बाजार ये खा रहा है, लेकिन ये उस तरह से खा नहीं पाता जिस तरह से दूसरे नॉर्मल परिंदे खाते हैं जो बीमार नहीं होते। तो अभी मैंने इसको पकड़ा है, तो अभी मैं इसको अलग से जो केज है मैं उसमें छोड़ दूँगा ताकि आप इसकी कंडीशन जो है ना वो उसको अच्छी तरह देख सकें कि ये किस तरह से फ्लाइंग कर रहा है, उसको क्या मसला है क्या नहीं है। तो जी दोस्तों, अभी मैं आपको बताता हूँ कि आपने किस तरह से इसका ट्रीटमेंट करना है। तो अभी आपको ये पैनाडोल ड्रॉप नज़र आ रहे हैं। ठीक है, जो आपने अपने परिंदे को देने हैं। ठीक है, और इसके साथ आपको नज़र आ रहा है ये वेबरामाइसिन कैप्सूल है। ठीक है, जो आपने अपने परिंदे को पानी में मिक्स करके देना है। देखिए दोस्तों, ये जो वेबरामाइसिन कैप्सूल है ना, इसका क्या फ़ायदा होगा कि ये आपके परिंदे के अंदर जो भी इन्फेक्शन वगैरह है ना वो ख़त्म कर देगा। ठीक है, और ये नीम गर्म पानी ठीक है आपने इस्तेमाल करना है। और जो पैनाडोल ड्रॉप है ना, वो आपके परिंदे में जो बीमारी जो सर्दी वगैरह जो भी लगी होगी ना इंशाल्लाह वो कवर करेगा। दोस्तों, अभी मैं लूँगा वेबरामाइसिन का कैप्सूल। ठीक है, और इसको मैं जो पानी वाला बर्तन है उसमें डाल दूँगा और इसको अपने हाफ डालने, सारा नहीं डालना। और इसमें आपने नीम गर्म पानी मिक्स करना है, ज़्यादा ठंडा पानी ना हो क्योंकि सर्दी में ठंडा पानी आपके परिंदे को नुकसान देता है। और आपने इस पानी को और वेबरामाइसिन कैप्सूल को अच्छी तरह मिक्स कर लेना है पानी में। ठीक है, ये देखें आपने मिक्स कर लिया इसको। अब आप इसमें पैनाडोल ड्रॉप के तकरीबन 2-3 कतरे मिक्स करेंगे। ठीक है, ये आपके परिंदे के जो सर्दी वगैरह या कोई भी बीमार वगैरह होगा ना तो इंशाल्लाह वो इसको कवर करेगा। तो आपने इसको भी इस पानी में अच्छी तरह हल कर लेना है। तो अभी आपने वो पानी उस केज में रख देना जिस केज में आपने उस परिंदे को रेस्क्यू किया जो आपका बीमार था। ये आपके सामने नज़र आ रहा है आपको, मैंने वो पानी उस केज में रख लिया है। तो ये देखें दोस्तों, अभी इस परिंदे को मैंने तकरीबन 10 से 12 घंटे प्यासा रखा था। तो जैसे मैंने इसके सामने पानी रखा है तो वो फौरी से पानी पीने के लिए आ गया है और पानी पी रहा है। दोस्तों, परिंदे को तकरीबन 10 से 12 घंटे प्यासा रखने का मकसद ये होता है कि जब आप परिंदे के सामने पानी रखते हैं ना तो वो फौरी से पानी पीने के लिए आता है और पानी पे अटैक करता है और ज़्यादा से ज़्यादा पानी अपने अंदर लेके जाने की कोशिश करता है।
तो जितना वो पानी अपने अंदर लेके जाएगा तो इतनी ही ज़्यादा मेडिसिन उसके अंदर जाएगी और इंशाल्लाह वो जल्दी रिकवर करेगा। तो अभी मैं इसके सामने ना ये दाना रख रहा हूँ, ठीक है, और इसमें काफ़ी ज़्यादा चीज़ें मिक्स हैं। तो अभी इसको दाने की भी भूख होगी और जैसे इसके सामने दाना जाएगा तो इंशाल्लाह ये दाना भी खाएगा। तो अभी मैंने ये दाना इसके अंदर रख दिया है, तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि अभी ये दाना खाने के लिए ज़रूर आएगा। ये देखें अभी माशाल्लाह इसको भूख थी तो ये फ़ौरन से दाना खाने के लिए भी आया है और साथ में इसका पानी भी पड़ा हुआ है। तो ये जैसे ही दाना खाएगा इंशाल्लाह ये पानी भी पिएगा और जितना दाना ये खाएगा और जितना ये पानी पिएगा इंशाल्लाह ये उतनी जल्दी रिकवर होगा। तो आपने ये पानी ऐसे पड़ा रहना है कुछ देर, ठीक है। तो जी दोस्तों, ये थी मेरी आज की छोटी सी वीडियो जिसमें मैंने आपको बताना था कि अगर आपका जावा बर्ड या कोई परिंदा बीमार हो जाए तो आपने उसका इलाज किस तरह से करना है। तो अभी मैंने आपको दिखाया सब कुछ कि मैंने किस तरह से इसका ट्रीटमेंट स्टार्ट किया है। तो इंशाल्लाह बाकी जो शिफा देने वाली तो अल्लाह पाक की ज़ात है, अल्लाह पाक खैर करे कि मेरा ये परिंदा बिल्कुल ठीक हो जाए। तो आप लोगों को मैं दिखाऊं भी, तो इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को कल भी दिखाऊंगा कि इसकी क्या कंडीशन है, ये तंदुरुस्त हुआ है या नहीं। तो अल्लाह पाक खैर करे, आप भी दुआ कीजिएगा ये मेरा परिंदा बिल्कुल ठीक हो जाए। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और दिखाऊंगा आपको इंशाल्लाह। अभी तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।